अब इसका बाजार चिड़िया खाना सबके ये कचिन का खा रहे देखिए एगो ये करिए कुत्ता टेकरा का देगा इसको टेकरा नहीं हुआ ये देखिए ए छीन लिया लगा उतरा से छीन लिया रे ये गुस्सा में बाप रे बाप गुस्सा में चला छिनवा दिया चिड़िया खाना खुलल अब पक्षियों आ जाते दया नुआरो लागा हम जाइए ना मंदिर पर सब चिड़िया सब लखनऊ में पक्षी के बाजारी ये लगे म्याऊ म्याऊ लखनऊ के पक्षी बाजार म्याऊ म्याऊ 5 वाह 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 इधर बिल्ली के नहीं बेचारे छीन ले लगे हाथ से रोटी ला रहा है ऊपर कैसे ये नहीं है बन रहा है पहले से बना ले रहे ना पानी के लिए इतना आटा बच है बेचारे लंगड़ी सटाता है ना मन है कल तब बना अपना चिटिया देर लग रही है चिटिया अन्नू से एक जरा डराई छे कोई कुत्ता जो एक जरा डराई ए गादा रे के कदली वहां पर लगा लो कैसे एकरा की दिक्कत गोपिया के गेले गज्जा वाले तो गोपिया के ना लगले तो दूरा पर थोड़ा लगे रास्ता पर लगा तो रास्ता पर सिर्फ बिंदे के लगा दे बिंदे के सब तो सब गिरा रास्ता सब के रास्ता सब के लिए रास्ता है चला नहीं जो तो आ जाओ तो खड़ा रही तो ये बार गजो ना खड़ा कर लो इन्हें घूम का ऐसे ऐसे हाथ करे ऐसे हाथ हाँ हाँ हारो ऐसे का बच्चा तो इतना इन्हें देखो तो पहले देखो तो ये जो थी बंद है